हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। फ्रेंड्स, सर्दियों में कोल्ड और कफ़ होना बहुत कॉमन बात है और इसके लिए हम कोई ना कोई दवाई इस्तेमाल करते हैं जो कि शरीर के लिए सही नहीं है। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊंगी कि आप एक होम रेमेडी से इस कोल्ड और कफ़ से कैसे राहत पा सकते हो। तो आपने करना यह है कि एक कटोरी में 3 चम्मच शहद के लेने हैं। अब इसमें पिसी हुई अदरक, बड़ी इलायची और कुछ काली मिर्च मिक्स करनी है। अब इस मिश्रण को दिन में 3 बार खाइए। इसे 2 या 3 दिन रेगुलर यूज़ कीजिए और आप देखोगे कि आपका कोल्ड और कफ चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस टिप को अपनाइए और कोल्ड और कफ से राहत पाइए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।